बाबू क्या हुआ, तुम उदास क्यों हो? यार मेरा आज दोपहर से दिमाग खराब हो रहा है। क्यों? अरे मैं मार्केट गया दोपहर। तो अच्छा। मैं मार्केट से आ रहा तो एक आदमी मिला यार, उसने बहुत अजीब सा सवाल पूछा मुझसे। क्या? बोल रहा हूँ कि तेरी बीवी ने तू पीटना छोड़ दियो। अरे तो वह में इतनी टेंशन वाली कहा बात है, कह देते छोड़ दिया। छोड़ दिया मतलब तू पीटती है मुझे? नहीं छोड़ा, नहीं छोड़ा। मतलब अब भी पीटती है? नहीं नहीं नहीं, मैं मैं तो ऐसी गाय बच